नया बाइक लिया है और 6 महीने के अंदर अगर आपने भी ये कर लिया तो आप भी मेरी तरह पछताओगे। हेलो, मैं हूं अनिवान। मैं 23 साल का बुढ़ा हूं जो अपना बाप का बिजनेस संभालता है और मुफ्त का फ्लेक्स मारता है। आखिर 6 महीने के अंदर ऐसा हुआ क्या कि मैं पछताने लगा? तो भाई बात ऐसा है कि मेरे बाइक का टायर हो गया है खराब 6 महीने के अंदर, लेकिन कैसे? तो एक्चुअली हुआ यूं कि मेरे बाइक का पहला जो टायर रिपेयर था वो मैंने टायर रिपेयरिंग किट से करवाया था और उस किट को लगा के ही मैं निकल पड़ा झारखंड के राइड में। 350 किलोमीटर का राइड एक दिन में कंप्लीट करके हम झारखंड से वापस आ तो गए, पर टायर भाई जितना रोड के साथ घिसने लगा उतना ही वो पतला होते गया और अभी टायर का हालत ये हो रखा है। 6 महीने के अंदर लगभग 6 बार से ऊपर टायर को खोलने के बाद रिम का हालत कुछ ऐसा हो गया। तो भाई रिपेयरिंग से जब टायर चल ही रहा था तो अचानक से टायर चेंज क्यों, है ना? तो एक्चुअली मैं और मेरे इस सपने का बाइक हम दोनों एक साथ जा रहे हैं पहला सोलो ट्रिप में, अब तक का लॉन्गेस्ट सिक्किम टूर में। गुड मॉर्निंग एवरीवन। सुबह का भी बज रहा है 5:02 और आज हम स्टार्ट कर रहे हैं अपना सिक्किम राइड का पहला दिन। टुडे इज डे 1। अभी हमारा पहला डेस्टिनेशन है यहाँ से रायगंज। फिर हम जा रहे हैं ऑक्सीटल रिजॉर्ट्स जो कि है लाटागुड़ी में, जिसका टोटल डिस्टेंस 265 किलोमीटर्स का है। आज बीच में दोस्तों से मिलेंगे, फिर रिजॉर्ट पे चलेंगे। Let's start our journey right over here and let's start the navigation. First time is now 7:16 और हम लोग निकल गए हैं रायगंज से। थोड़ा सा लेट है, 15 मिनट के करीब। बैग्स मैंने डाल दिया है भाई के गाड़ी में, वो लोग पीछे आ रहे हैं अपना भरना लेके और मैं अकेला बाइक लेके। What a beautiful morning it is। घर वालों को फ़ोन किया नहीं, एक्चुअली व्हाट्सएप पे मैसेज दे दिया कि रायगंज पहुंच गए। अभी लोकेशन शेयर अभी नहीं करेंगे, कुछ देर बाद भेजेंगे। थोड़ा व्हाट अ फ्रीडम इट फील्स लाइक, नाइस। It's easy to overtake any car or any vehicle with this bike. It has too much power. मुझे बस निकलना था इस पिंजरे से, आज़ाद पंछी बन के आसमान में उड़ना था।
ये वो सपना है जो कभी मेरे पापा देखे करते थे। उनको अगले जन्म में पंछी बनना है, आज़ाद। और इस जन्म में उन्होंने मुझे आज़ादी दी है। आहिस्ता आहिस्ता जाना होगा क्योंकि सामने जाके एक मोड़ है, वहाँ से लेफ्ट लेना होगा। चाचू के घर जा रहे हैं हम अभी। सामने ही है हमारे कैनाल मोड़। यहाँ से जलपाईगुड़ी सीधा जाता है और हमको लेफ़्ट लेना है, तो हम इंडिकेटर डाल देंगे, फिर मिरर चेक कर लेंगे, कोई नहीं है, सब कुछ क्लियर है। अभी हम यहाँ पे लेफ़्ट से निकालेंगे गाड़ी को, इधर से। हाँ जी, यही मज़ा है, यही सुविधा है बाइक लेके निकलने का। ये घुसा में एंड वी आर ऑफ टू द न्यू रोड। अभी हम जा रहे हैं गाजुलडोबा की तरफ, तीस्ता बैरेज। दोस्त लोग मुझे वहीं पे मिलेंगे। ফুল चलो एक बार उड़ाओ। अभी उड़ा के चलो। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। हाय गाइस, हेलो। आज मेरा शादी है पर कोई है नहीं। उससे तो बिजनेस खराब हो जाएगा ना। बिजनेस तो चलना चाहिए ना। नहीं भाई, लेकिन किसी का पैर हाथ ही कट जाता देख के कैसा लगता है? अभी मतलब काट के क्या है ये दूध इधर लगा टाइल मिक्स कर रहा है। दिल धड़क रहा है, लग रहा है चल रहा है। वो बंद हो गया। दूसरा वाला लगा शिट। ये तो फक हो गया। सॉरी, हम कुछ नहीं कर सकते हम। बाप रे बाप। कोई बाहर जाके जवाब देना हो। अरे सॉरी सॉरी बोलते होते चिराग बापरे होता। सॉरी चिराग बात देखो ना। सॉरी यार, कोशिश किया था ऐसे ऐसे बापा इनको बोल दो ना, गलती हो गया। बिस्कुट तो जल्दी हो गया। हमको वेट कर रहा है। हमको तो बोला वेट करना है इधर। चलो उधर। ओ ये झोल के लिए आओ। हो गया, बस ही पहनना है। भाई बहुत नॉलेज हो गया। चिराग बोलेगा ब्रेड लेके जाना, ब्रेड लेके जाना। गलती हो गया पापा, दो रसी
एक अरे जा रहा हूँ भाई, शादी तो है। चलो अभी वीडियो अगर पसंद आता है तो एक लाइक ज़रूर करना और सब्सक्राइब अगर करना है तो कर दो भाई। ऐसा कोई हड़बड़ी है नहीं। बाकी 3 दिन से तो शादी में है ही, कल निकलना है। असली वाला सिक्किम टूर कल चालू हो रहा है। अभी रात का बज रहा है 2, सोने जाना है भाई। चलो तुम लोग फटाफट सब्सक्राइब करो, मैं सोता हूँ।